काफ़ी लोगों के कमेंट्स आए हैं, मैसेज आए हैं कि एक्टिवेट डीएम या एक्टिवेट पी का अल्टरनेटिव बताएं। अल्टरनेटिव कौन सा सिरप हम इस्तेमाल करें जिससे हमें एक्टिवेट डीएम सिरप के बराबर फ़ायदा होगा। तो कोई सिरप बता दें, कोई अच्छा सिरप बता दें, तो उसके बारे में आज आपको इस वीडियो में बताऊँगा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। एक्टिवेट डीएम सिरप जो कि खांसी के लिए और आपकी छाती को खोलने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, नज़ले ज़ुकाम को ख़त्म करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। और एक्टिवेट पी जो सिरप था वो नज़ले ज़ुकाम और बुखार के लिए इस्तेमाल किया जाता था। तो वो सिरप भी बंद हो गया, अब ये सिरप भी बंद हो गया है, लेकिन हमारे पास स्टॉक पड़ा था, बहुत ज़्यादा मंगवाए हुए थे तो हमारे पास पड़ा है। तो ये सिरप आपके गले को ठीक करने के लिए, खांसी को ख़त्म करने के लिए, आपका सीना अगर जकड़ा हो तो उसको खोलने के लिए ये सिरप इस्तेमाल किया जाता था। तो इसकी जगह कौन सा सिरप इस्तेमाल करें जिससे हमें सेम रिज़ल्ट मिलेगा और इससे बेहतर भी रिज़ल्ट मिल सकता है, कौन सा सिरप इस्तेमाल करना चाहिए। तो इसकी जगह आप लोग कोल्ड्रेक्स सिरप इस्तेमाल कर सकते हैं। कोल्ड्रेक्स सिरप भी सेम काम करता है, ये भी फ्लू के लिए, बुखार के लिए, नज़ले के लिए और खांसी के लिए बहुत ही बेहतरीन सिरप है। ये सिरप आपको एक्टिवेट डीएम की जगह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एक्टिवेट पी की जगह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन फार्मूलेशन में थोड़ा बहुत फ़र्क है, फार्मूलेशन सेम नहीं है। तो ये लेकिन रिज़ल्ट में काफ़ी अच्छा सिरप है कोल्ड्रेक्स। इससे खांसी भी ख़त्म हो जाती है, नज़ला भी ख़त्म हो जाता है, अगर आपको बुखार हुआ पड़ा हो बुखार भी ख़त्म हो जाता है। तो ये कोल्ड्रेक्स सिरप आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कोल्ड्रेक्स सिरप भी बहुत अच्छा सिरप है, इसका भी काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट है। तो ये एक्टिवेट डीएम की जगह भी इस्तेमाल कर सकते हैं, एक्टिवेट पी की जगह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप इसके साथ कोई खांसी का सिरप ऐड करना चाहें तो आप हाइड्रोलिन सिरप ऐड कर सकते हैं। हाइड्रोलिन सिरप ऐड करेंगे तो खांसी बहुत जल्द ख़त्म हो जाएगी। जो अंदर खांसी जमी हो, मतलब जकड़न हो, कंजक्शन हुई पड़ी हो, जो जमी हुई हो खांसी, उसको उखाड़ कर फेंकने के लिए हाइड्रोलिन सिरप बहुत बेस्ट है। और पल्मोनल सिरप भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, पल्मोनल सिरप भी बेस्ट है इसके साथ, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन कोल्ड्रेक्स आप सिर्फ इस्तेमाल करेंगे तो कोल्ड्रेक्स से भी आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का सिरप है और बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट है, इसको एक बार लाजमी ट्राई करें। अगर आपको एक्टिवेट डीएम नहीं मिल रहा तो आप कोल्ड्रेक्स सिरप इस्तेमाल करके देखें, इससे आपको बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिलेगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।